गुड मॉर्निंग डियर निशातियन, अस्सलाम वालेकुम। आवर सब्जेक्ट इज इंग्लिश टेंसेस एंड टुडे टॉपिक इज पास्ट इंडेफिनिट टेंस। आई एम योर सब्जेक्ट टीचर मिस फाखरा बानो। Dear students, today we are going to start our topic past indefinite tense, active and passive voice form. First of all, we are going to see that what past indefinite tense is. Past indefinite tense is used to express that action was done in the past time. For example, girl sang a song. In this tense, second form of verb is used. In negative sentences, did not with the first form of verb is used. I did not finish my work. A negative sentence example, while in interrogative sentences, did is used in the beginning of the sentence. For example, did you learn your lesson? My dear ones, past indefinite sada manfi ya sada mazi jumlay bolte hai. Isme kuch vakt pehle ka kaam jo hai wo mention kiya jata hai, jaise ladkiyon ne gana gaya. Verb ki second form istemal hoti hai negative banate hue did not. और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग जाती है जबकि इंट्रोगेटिव बनाते हुए हम डिड को स्टार्ट में ले आते हैं और एंड पर क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। बेटा ये इसकी आइडेंटिफिकेशन है। अब हम ज़रा फार्मूला चार्ट के ज़रिए भी इसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं। बेटा जी देयर इज अ चार्ट, फार्मूला चार्ट ऑफ पास्ट इंडेफिनिट टेंस। फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू सॉल्व एंड मेक अ स्ट्रक्चर ऑफ सब्जेक्ट प्लस सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस सब्जेक्ट। And this formation is for simple sentences. Second is subject did not plus first form of verb plus object. It's for negative sentences. And then we are going to use helping verb did, then subject plus first form plus object. At the end, we are using question mark for, this is for interrogative sentences. And there is another sentence structure. Did plus subject plus not first form of verb plus object plus question mark. And it's for interrogative negative sentences. My dear one, this is a structure of past indefinite. Very simple formula chart is there and we can translate the sentences very easily. Okay, let's practice the sentences. Okay, dear students, as we are going to start our classwork of past indefinite tense, first of all, we are going to do the vocabulary words and they are... Okay, beta ji, as after putting the date on our classwork notebook and mentioning classwork, we are going to write down the vocabulary words as we write on usual basis in our classwork. First word is appear, matlab nikalna ya zahir hona. Second is protest, ihtijaj karna. Third is fort, qila. Fourth is used to, aadi hona. Beta, we use this word whenever we are discussing our habit that was in the past but not in the present. हमारे बचपन की कोई ऐसी आदत जो हम आदि थे जो, लेकिन अब ऐसा नहीं होता है, तो हम उस आदत को बयान करने के लिए यूज टू वर्ड बोलेंगे। एंड देन देयर इज वर्ड कैप्चर, मतलब कब्जा करना। ओके डियर स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर क्वेश्चन दैट इज ट्रांसलेट दी सेंटेंसेस इनटू इंग्लिश एक्टिव वॉइस फॉर्म। फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू रीड आउट द उर्दू सेंटेंसेस, देन वी आर गोइंग टू ट्रांसलेट इट। फर्स्ट वन इज़ वो जान बचाने के लिए भाग खड़ा हुआ। दूसरा है जी लोगों ने इस कानून के खिलाफ एहतजाज ना किया। तीसरा है क्या वो गुनाह पर पछताया। चौथा चांद कल कब निकला। और पांचवा है जी हम सुबह सवेरे उठते थे। सारे पढ़ दें। ओके जी, फर्स्ट सेंटेंस इज वो जान बचाने के लिए भाग खड़ा हुआ। ही रैन फॉर हिज लाइफ। लोगों ने इस कानून के खिलाफ एहतजाज ना किया। पीपल डिड नॉट प्रोटेस्ट अगेंस्ट दिस लॉ। थर्ड वन इज क्या वो गुनाह पर पछताया। डिड ही रिपेंट ऑन सिन। चांद कल कब निकला। व्हेन डिड द मून अपीयर यस्टरडे क्वेश्चन मार्क। हम सुबह सवेरे उठते थे। वी यूज टू गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग। ओके स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर पार्ट टू दैट इज पैसिव वॉइस सेंटेंसेस। First of all, we are going to have a look of passive voice sentences that we are going to translate. First one is purane sikke jama kiye gaye. Second is fort se qile par kabza na kiya gaya. Third one is kya unse hamari madad ki gayi.
नेक्स्ट इज सईद को जुर्माना क्यों किया गया। एंड नेक्स्ट इज चिट्ठी डाक में कब डाल दी गई। नाउ वी आर गोइंग टू ट्रांसलेट दी सेंटेंसेस वन बाय वन। पुराने सिक्के जमा किए गए, ओल्ड कॉइन्स वर कलेक्टेड। फौज से किले पर कब्जा ना किया गया, द फोर्ट वॉज नॉट कैप्चर्ड बाय द आर्मी। क्या उनसे हमारी मदद की गई, वर वी हेल्प्ड बाय देम। सईद को जुर्माना क्यों किया गया, वाई वॉज सईद फाइंड। चिट्ठी डाक में कब डाल दी गई, वेन वॉज द लेटर पोस्टेड। ओके डियर स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू डू आवर क्वेश्चन नंबर सेकेंड। और सेकेंड क्वेश्चन दैट इज ट्रांसलेट इन टू इंग्लिश एक्टिव वॉइस। फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू डू द वोकैबुलरी वर्ड्स। द फर्स्ट वन इज द अक्यूज्ड, मुलजिम। अक्यूज जो है यहाँ पर पर्सन के लिए आएगा, मुलजिम। रिलीज, रिहा करना। ब्रॉडकास्ट, नशर करना। अबाइड, वादे की पाबंदी करना। एंड स्वीप, झाड़ू देना। बेटा ये फाइव वोकैबुलरी वर्ड्स हैं जो कि हम अपना टेंस शुरू करने से पहले अपनी नोटबुक पर लिखते हैं, उसके बाद हम सेंटेंस स्टार्ट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट द ट्रांसलेशन ऑफ द सेंटेंसेस। फर्स्ट वन इज यू डिड नॉट फुलफिल योर प्रॉमिस। सेकंड वन इज ही रिफ्यूज टू गिव हिज बुक। थर्ड वन इज चिल्ड्रन यूज टू गो टू स्कूल डेली। नेक्स्ट वन इज व्हाई डिड ही इंसल्ट यू। एंड द लास्ट वन इज डिड योर फ्रेंड्स लाइक दिस गेम। बट वी आर गोइंग टू ट्रांसलेट दिस सेंटेंसेस इनटू उर्दू। You did not fulfill your promise. तुमने अपना वादा पूरा ना किया। He refused to give his book. उसने अपनी किताब देने से इनकार कर दिया। Children used to go to school daily. बच्चे रोजाना स्कूल जाया करते थे। Why did he insult you? उसने तुम्हारी बेइज्जती क्यों की? Did your friends like this game? क्या तुम्हारे दोस्तों ने ये खेल पसंद किया? Okay students, we are going to translate the passive voice sentences into Urdu as well. The first one is match was won by Imran. The second is the accused was not released on bail. Third one is were all books burned. Fourth is who was killed by the police. And last one is how was that this difficult task done. But we are going to translate these sentences into Urdu of passive voice. ओके जी, वी आर गोइंग टू ट्रांसलेट दी सेंटेंसेस। मैच वॉज वॉन बाई इमरान। मैच इमरान से जीता गया। द अक्यूज्ड वॉज नॉट रिलीज्ड ऑन बेल। मुलजिम को जमानत पर रहा ना किया गया। वर ऑल बुक्स बर्न्ड। क्या तमाम किताबें जला दी गई। हु वॉज किल्ड बाय द पुलिस। पुलिस के हाथों कौन मारा गया। एंड हाउ वॉज दिस डिफिकल्ट टास्क डन। ये मुश्किल काम कैसे किया गया। बेटा दिस वॉज पास्ट इंडेफिनिट टेंस दैट वी प्रैक्टिस टूडे। आई होप कि आप सब बच्चों को पास्ट इंडेफिनिट टेंस मेकिंग और ट्रांसलेशन अच्छी तरह से समझ आ गई है। बेटा ये आपने क्लास वर्क नोटबुक पर करना है काम, जिस तरह से आप लोग अपने काम को करते आए हैं विद अ पैटर्न। फर्स्ट ऑफ ऑल डेट पुट करनी है, उसके बाद क्लास वर्क, और फिर आपने ये टॉपिक अपना लिखना है। आई होप कि आप सब बच्चे जो है वो अपना काम बहुत अच्छी तरह से सीख रहे हैं। थैंक यू। स्टे होम, स्टे सेफ। मे अल्लाह ब्लेस यू। अल्लाह हाफिज़।